दुनिया के 3 सबसे अजीबोगरीब जानवर जिनको देखकर आपको लगेगा कि ये धरती पर नहीं पाए जाते बल्कि अंतरिक्ष से आए हुए एलियंस है। चलिए जानते हैं। इस लिस्ट में पहले नंबर पर प्रोबिसिस मंकी। इनकी नाक बाहर निकली होती है, इसलिए इसको सूंड वाला बंदर भी कहा जाता है। इन बंदरों में सिर्फ नर बंदरों की नाक ही बड़ी और लटकती रहती है, बाकी बच्चों और मादा बंदर की नाक छोटी ही होती है। ये एकमात्र ऐसे बंदर होते हैं जो तैरने में भी माहिर होते हैं। दूसरे नंबर पर गुब्बारे जैसी फूलने वाली ये मछली, जिसे येलो पफर फिश भी कहा जाता है। दोस्तों, जब इस मछली पर शिकारी हमला कर देता है तब ये गुब्बारे की तरह फूलने लगती है, जिससे बड़ा आकार देखकर शिकारी डर जाता है और इसे छोड़कर भाग जाता है। तीसरे नंबर पर अमेरिका में पाए जाने वाला लामा ऊंट। आपने बड़े ऊंट तो देखे होंगे, लेकिन ये दुनिया का सबसे छोटा ऊंट है जो सफेद रंग के होते हैं।